जब मौसम चेंज होता है तो मौसम चेंज होने के साथ साथ हमारे शरीर में भी कुछ चेंजिंगें होती हैं। तो ऐसे में बुखार, खांसी, जुखाम, कफ वाली खांसी, ऐसी कई समस्याएं हो जाती हैं जो कॉमन है, नॉर्मल है। तो कभी हम ऐसी परिस्थितियों में होते हैं कि हम डॉक्टर या हॉस्पिटल में नहीं जा सकते। अगर हमें रात को कभी खांसी तेज़ी से उठ जाती है तो हम क्या करें? रात को तो हम हॉस्पिटल नहीं जा सकते या सभी लोग नहीं जा सकते। तो ऐसे में हम क्या करें घरेलू उपयोग, ताकि वो जो खांसी है वो तुरंत उसमें आराम हो जाए और अच्छे से जल्दी से हमें रिलीफ मिल जाए। तो ऐसे में हम एक घरेलू उपयोग आपको बताने वाले हैं जिसका उपयोग करके आपको बहुत तेज़ खांसी है, सूखी खांसी, एलर्जी खांसी या नोज़े आपकी बह रही है तो उसमें आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिल जाता है। तो उस जानकारी को इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। उससे पहले आप इस चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लें ताकि जो भी हम जानकारी इस चैनल पर डालें वो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो हम बात कर रहे थे खांसी के बारे में। आपको अगर सूखी खांसी है, बलगमी खांसी है या आपको एलर्जिक खांसी है या ब्रोंकाइटिस है या आपको कफ वाली समस्या ज़्यादा है, जुखाम है, नाक से पानी टपक रहा है, ये कई तरह की अगर आपको समस्या है तो आप इस योग का इस्तेमाल ज़रूर करके देखें। ये बहुत ही सस्ता है, आसान है और बनाने में भी बहुत इजी है। इसमें जितनी भी सामग्री है आपको किचन से ही लेनी है। तो इसमें सबसे पहले आपको लेनी है काली मिर्च। काली मिर्च जो आपके शरीर में जमा हुआ कफ है उसको पिघला कर बाहर निकालने का काम करता है और काली मिर्च में एंटी एलर्जी की प्रॉपर्टी होती है। अगर आपको सूखी खांसी है और एलर्जी की वाली खांसी है, आप किसी भी जगह हैं और अचानक आपको खांसी उठ जाती है, खांसी के दौरे पड़ने लगते हैं, तो ऐसे में आप इस काली मिर्च का उपयोग इसमें किया जाता है। दूसरी चीज़ है इसमें सोंठ। सोंठ जो है आपके शरीर में जो कफ ज़्यादा मात्रा में बन रहा था, जो पच नहीं रहा था, उसको पचाने का काम करता है सोंठ। और सोंठ पचाकर जो कफ है उसको मल के द्वारा शरीर से बाहर निकाल देता है। तीसरी चीज़ है इसमें अजवाइन। तो अजवाइन का वो जो उपयोग है शरीर में जो नासिका के छिद्र हैं या ब्रोंकाइटिस है या श्वास नलिका है वो कभी कभी कफ से सिमट जाती है या सिकुड़ जाती है, तो उसको कफ जो है वहाँ का निकालने का काम या उसके जो श्वास नलिका है उसको फैलाने का काम इस अजवाइन का द्वारा किया जाता है। इसलिए इसमें अजवाइन का आप उपयोग कर सकते हैं। साथ में आपको जो सांस लेने में दिक्कत आती है, आपकी नासिका में जो है पानी टपकता है या कफ भर जाता है या नोज़ी हो जाती है, उसको दूर करने के लिए भी इस अजवाइन का प्रयोग किया जाता है। चौथी चीज़ है इसमें छोटी इलायची। छोटी इलायची की प्रॉपर्टी भी गर्म होती है, तो इसका उपयोग जो सूखी खांसी है उसको दूर करने के लिए किया जाता है। जो लंग्स में इन्फेक्शन है उसको दूर करने के लिए भी इस इलायची का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से आपको 4 चीज़ें लेनी है। अब इसको लेने की विधि आपको बता रहे हैं। तो आप सबसे पहले काली मिर्च 1 चम्मच, सोंठ 1 चम्मच, अजवाइन 3 चम्मच, इलायची 7 से 8 नग, और इसके जो ऊपर का चिक्कल है उसको निकाल दें और अंदर के जो बीज है हमें वो प्रयोग में लाने हैं। तो इन चारों चीज़ों को आप चूर्ण कर लें और इसको पीसकर मिक्स कर लें। अब आपको एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में आप 100 ग्राम गुड़ डालें और उसको थोड़ा सा पानी डालकर इसकी चाशनी तैयार कर लें। और इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, अगर आप इसको ज़्यादा पकाते हैं तो ये कड़वा हो जाएगा और खाने में आपको टेस्टी भी नहीं लगेगा। तो इसको ज़्यादा देर ना पकाएं, कुल उसको 2 से 3 मिनट ही आप इसको हल्की आंच पर पकाएं। जब ये पक जाए तब आप इसमें चारों चीज़ें मिक्स कर दें और आपकी जो रेसिपी है वो तैयार है। आप इसको किसी बर्तन में या मिट्टी के या किसी कांच के बाउल में या बर्तन में भर के आप इसको रख लें। जो 5 साल से 16 साल तक के हैं उसको 1 चम्मच की मात्रा में आप सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करवाएं। सूखी खांसी, बलगमी खांसी या एलर्जिक खांसी होने पर आप इसका सेवन करवा सकते हैं। जो 5 साल से छोटे हैं उनको 1/4 चम्मच आप इसको सुबह शाम सेवन करवा सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा खांसी या लंबे समय से खांसी आ रही है तो भी आप इसका उपयोग 3 टाइम भी करवा सकते हैं। और इसका अगर आपको खांसी लंबे समय से नहीं आ रही है, थोड़े समय से आ रही है, तो आप इसका सेवन 1 से 3 दिन तक सेवन करवा के देखें, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपको खांसी बहुत लंबे समय से
चलती आ रही है, कई महीनों की है, तो आप इसका सेवन लंबे समय तक कर सकते हैं। आप इसका सेवन 1 से 2 महीने तक भी कर सकते हैं। इसमें उपयोग करने में कोई भी आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इसी के साथ इस ड्राई कफ, कोल्ड कफ के घरेलू उपयोग के साथ अपनी महत्वपूर्ण जानकारी यही समाप्त करते हैं।